नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं जो सर्दी, खांसी और बुखार में काम आता है। तो इसके लिए हमें पहले एक बर्तन लेना है, इसके अंदर हम मिश्री डालेंगे। मिश्री डालने के बाद इसके अंदर हमें दूध मिलाना है और देसी गाय का दूध हो तो अच्छा है। देसी गाय का दूध इसमें हम डालेंगे 2 कप। 2 कप का हमें 1 कप करना है। और काढ़ा ऐसा रहता है कि इसको आधा किया जाए तो और इसमें जो कंटेंट डाल रहे हैं वो अच्छी तरह घुल मिल जाते हैं और उसका पूरा अर्क उसके अंदर मिल जाता है। अभी इसमें आधा चम्मच हमें टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी मिक्स करना है और थोड़ी देर तक इसको ऐसे उबलते देना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और इसकी तासीर है वो जो चेंज हो जाती है इसके कारण। और जब हम इसमें अदरक डालेंगे तो दूध फटेगा नहीं, तो इसलिए हमें इसको थोड़ी देर गरम होने देना है। गरम होने के बाद हम इसमें बाकी के जो कंटेंट है इसमें डालेंगे। अब ये थोड़ा गर्म हो गया है दूध, तो इसके अंदर हम अदरक मिक्स कर सकते हैं। तो एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लेंगे, वो उसको पीस के इसके अंदर मिलाना है। अब पीस के मिलाएंगे तो अच्छी तरह घुल जाता है उसके अंदर और पूरा अर्क उसके अंदर उतरेगा। तो ध्यान में रखना है कि पीस के हर चीज़ इस्तेमाल करनी है। मैंने अभी रेडी रखा है सब कुछ। अब ये दालचीनी पाउडर मैं इसके अंदर डालने वाला हूँ। दालचीनी पाउडर भी आधा चम्मच डाल दीजिए। और बाद में हम काली मिरी यानी उसको ब्लैक पेपर भी कहते हैं, वो इसके अंदर डालने वाले हैं। काली मिर्च बोलते हैं उसको। काली मिर्च इसके अंदर डालेंगे, वो भी छोटा आधा चम्मच डालना है। यानी 2 काली मिरी, अगर आप काली मिरी लेके उसको पीस रहे तो 2 या 3 काली मिरी लेके उसको पीस के इस्तेमाल करना है। अभी लौंग भी इसके अंदर हम डालेंगे। लौंग भी 3-4 लौंग लेंगे तो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। वो डाल के इसके अंदर मिक्स करना है। अभी इसको अच्छे से मिला के और उसको उबलते देना है। हमको इसका 2 कप का 1 कप करना है, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। काढ़ा तभी बनता है जब एक घटेगा और उसका पूरा अर्क इसके अंदर उतरेगा। अब ये जो मिश्री है वो सर्दी खांसी में राहत देने वाली है। हल्दी है, अंदरूनी घावों को भरने वाली है। ये एंटी एलर्जिक है, एंटीऑक्सीडेंट है और एंटी इन्फ्लेमेटरी है। ये अस्थमा में भी काम आती है। और दालचीनी का हम उपयोग देखने जाए तो सर्दी खांसी में आता है, मलेरिया में भी होता है इसका उपयोग। और गले के अंदर सूजन होती है उसको कम करने के लिए भी उपयोग होता है। लौंग सर्दी खांसी में भी इस्तेमाल होती है। वैसे काली मिर्च का देखने जाओ वो भी बुखार, सर्दी, खांसी सबके लिए इस्तेमाल होती है। उसके अंदर विटामिन ए, सी, ई, के, B6 ऐसे विटामिन होती है और ये भूख भी बढ़ाने वाली है। तो ऐसी सब चीज़ें हमने इसके अंदर मिलाई है। और इसके अंदर जो हमने अदरक यूज़ किया है वो चेस्ट में जमा हुआ कफ है उसको पतला करके निकालने का काम करता है। ये पाचन तंत्र को सुधारने वाला है। उसमें जो गड़बड़ी आती है कभी कभी अपचन वगैरह जैसी, तो इसमें सुधार लाने का काम अदरक करता है। और जो अभी हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं वो रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाने वाला है और इसका इस्तेमाल 5 साल के ऊपर के बच्चों से लेकर बूढ़ों तक हो सकता है। लेकिन गर्भवती महिलाएं इसका सेवन ना करें तो अच्छा है। दोस्तों देखिए, हमारा अब काढ़ा तैयार हो चुका है। ये अभी घट गया है, पूरी तरह आधा हो चुका है। अभी हम इसको कप में निकालेंगे और ऐसे काढ़े का आपको सेवन दिन में 2 या 3 बार करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा।
यानी जल्दी आपको सर्दी खांसी ज़ुकाम और जो बुखार है उससे राहत मिलेगी। तो ठीक है दोस्तों, मेरे अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।